मिस्टर अभिजीत, आपका कॉल आ रहा है, प्लीज पिक अप द कॉल। हेलो मिस्टर अभिजीत, कहाँ पे हैं आप? आपसे किन्हीं को बहुत ही अर्जेंट बात करना है, प्लीज आप कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर अभिजीत, आपको चाहने वाले आपको कॉल किए हैं, प्लीज पिक अप द कॉल। मिस्टर अभिजीत, कहाँ पे हैं आप? आपका कॉल का घंटी बहुत ही देर से बज रहा है, प्लीज आप अपना थोड़ा सा वक्त निकाल कर कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर अभिजीत, प्लीज पिक अप द कॉल।